वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। आज आप देख रहे हैं रेड गियर हेल्थ सीरम प्रोफेशनल गेमिंग हेडफोन्स। जी हाँ दोस्तों, ये गेमिंग हेडफोन है। चलिए अब इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग, देखते हैं कि लिफाफे में हमें क्या क्या मिला है। चलिए देखते हैं। आज मुझे पहली बार अमेज़ॉन की जो पैकिंग है वो मुझे बकवास लग रही है। ये देखिए, मुझे पहले ही पता था, कोई अलग से कोई बॉक्स नहीं दिया हुआ। हेडफोन का बॉक्स और ऊपर नॉर्मल लिफाफे की पैकिंग। ये रहा इसका बिल, जैसे कि आपको दिख रहा होगा, और लिफाफे में कुछ नहीं है। चलिए मैं बिल की करता हूँ इतना सेटिंग। आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर दबा दें। ये देखिए बिल। सॉरी, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ कि मुझे कितने का पड़ा। ये देखिए 1999 रुपये। जी हाँ, ये 1999 रुपये के मुझे अमेजोन से पड़े हैं। यदि आप इसे लेना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप वहाँ से जाकर परचेज कर सकते हैं। चलिए लिफाफे को करता हूँ साइड पे, बढ़ते हैं अपने बॉक्स की ओर। रेड गियर की ब्रांडिंग दी हुई है फ्रंट में, हेल्थ सीरम। जी हाँ, ये 7 RGB लाइट है इसके अंदर। ये देखिए 3 कनेक्टर्स हैं, USB और 2 3.5 mm। ये देखिए ऊपर भी दिया हुआ है, ऊपर भी लिखा हुआ है प्रोडक्ट के बारे में। ये देखिए 50 mm के इसमें ड्राइवर है जो काफ़ी अच्छे हैं। ये देखिए यहाँ पर 1999 रुपये। जी हाँ, मुझे पूरे पूरे MRP प्राइस में ये मिला है, कोई लेस नहीं, कोई कुछ नहीं। ये मुझे खराब बात लगी रेड गियर वालों की। चलिए देखते हैं, बॉक्स पे कोई सील नहीं थी, जैसे कि आपको दिख ही रहा होगा। ये रहे हमारे हेडफोन। इतने हैवी नहीं लगे मुझे, बहुत बॉक्स के अंदर कुछ नहीं है। ये देखिए रेड गियर का लोगो, और ये हमारी यूज़र मैनुअल गाइड है, जैसे कि आपको दिख रही होगी। आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं इसको। चलिए फिलहाल इसको रखता हूँ साइड में। ये बबल रैप है ऊपर दिया हुआ लिफाफा, और कुछ इतनी खास पैकिंग तो नहीं थी इसकी। चलिए इसको हटाते हैं और बढ़ते हैं अपने हेडफोन की ओर। ये देखिए वायर काफ़ी अच्छी दी हुई है। ये 3 कनेक्टर्स हैं, ऑडियो के लिए और एक माइक के लिए और एक वाइब्रेशन और एक LED के लिए। वाइब्रेशन LED के लिए USB 2.0 ये दी हुई है। जो वाइब्रेशन है वो बास का इफेक्ट करती है। चलिए मैं आपको इसको खोल के दिखा देता हूँ वायर कितनी लंबी है। ये देखिए वायर इतनी ही लंबी है, बस कुछ ज़्यादा लंबी वायर नहीं है। ये देखिए वायर नैनो वाली है। ये रहा इसका माइक, जैसे कि आपको दिख ही रहा होगा। प्लास्टिक काफ़ी अच्छा लगा हुआ है, ऐसा नहीं है कि कोई चीप ब्रांड है। ये देखिए यहाँ से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। ये दोनों दिए हुए हैं अपने कंफर्ट के हिसाब से। और हाँ दोस्तों, इसमें अलग से ये देखिए, ये है बास इफेक्ट के लिए, जबकि इसके अंदर मोटर लगी हुई है गेमिंग इफेक्ट के लिए। कुशन्स, ये पैड काफ़ी अच्छे हैं, और अंदर नेट की ग्रिल लगी हुई है, ये कपड़े की थी। चलिए मैं आपको इसका यूज़ करके दिखाता हूँ कि ये कैसे कनेक्ट करने हैं और इसकी आवाज़ कैसी है। ग्रीन वाला है ऑडियो के लिए, और और पर्पल वाला है माइक के लिए। चलिए देखते हैं अब इसकी वॉल्यूम और इसका साउंड कैसा है। काफ़ी लाउड है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि लाउड है। चलिए मैं आपको पास करके दिखाता हूँ माइक को।
ये देखिए बास इफेक्ट। ये देखिए बास इफेक्ट काफ़ी अच्छा है, मुझे काफ़ी अच्छे लगे हेडफोन। अब मैं इसको गेमिंग में इस्तेमाल करूँगा। और हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करना ना भूलें।